ଜାଗାରେ ନା ମୋ ବ୍ଲଗ୍କୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପୁଣି ଥରେ ସ୍ୱାଗତ। ଆଶା କରୁଛି ଆପଣମାନେ ଭଲ ଥିବେ। ତ ଏବେ ଆମେ ବୁଲାବୁଲି କରୁଛୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ମୋ ସାଙ୍ଗ ଆସିଛି। ହଁ ମୋ ସାଙ୍ଗ ଆସିଛି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ମୋ ଘରକୁ ଆସିଛି ବୁଲିବା ପାଇଁ। ତ ଆମେମାନେ ବୁଲାବୁଲି କଲୁ ବଟ୍ ଅନଫର୍ଚୁନେଟଲି ବର୍ଷା ହେଇଗଲା। ତ କ'ଣ କରିବୁ ସପିଂ ମଲ୍ ଆସିକି ହାମଲେରେ ଆମେ ବୁଲୁଛୁ। ତ ଯାହା ବି ଆଜି ଏନ୍ଜୟ କଲୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କରିବି। ବର୍ଷା ହେବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେମାନେ ବିର୍ଲା ଟେମ୍ପୁଲ ଯାଇଥିଲୁ ବଟ୍ ସେଥିରେ ମୋବାଇଲ୍ ଏଲାଉଡ୍ ନାହିଁ। ତ ଆମେ ଏଇଠି ଏନ୍ଜୟ କରୁଛୁ। ତ ଏବେ ଆମେ ହାମଲେରେ ଅଛୁ। ତ ହାମଲେରେ ଆମେ କିଛି ମସ୍ତି କଲୁ। ତ ତାର କିଛି ସଟ୍ ମୁଁ ନେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିଛି। ତ ସେଇଟା ମୁଁ ସେୟାର କରିଛି। तो से दी जन कार गेम एंजॉय करथिले। तो सेटा से खेलवा सरीगले। तो ए पूरी नेक्स्ट गेम को आसने जोटा कि आपण मैंने देखुं। तो ए गेम ना मुझे एंजॉय करी। तो तार वीडियो भी मुझे शेयर कर। सो ये गेमटा मुझे एंजॉय करुँची बट गेम भितर मुझे किसी डिटेल सेयार करी। जदि आप घर की छोट पिला अच्छा जदि आप किसी गेम खोजुंट मो मत हमले सब बेस्ट माने सब भेराइटर गेम आपरे आपण छोट पाई। तो मुझा ही कहबी कि जदि आपण किसी छोट पिला गेम दबा चाहते गिफ्ट करने को चाहते से किणवा चाहते तो मो मत हमले इज द वेरी बेस्ट। आप किणी पारे सब प्रकार टय मिलूँ इलेक्ट्रिक गेम आरंभ कर टय पर्यंत सब किसी मिलूँ। इवेन किसी स्टोरी बुक भी मिलूँ एंड जमीक डॉग टॉकिंग चैट। तो एमती वेराइटी ऑफ गेम्स मिले। तो आप किणी पारे पिला। तो एमती एंजॉयमेंट बुलाबुली पर आमको बहुत ज़्यादा भूख लगा। तो आम चलू खावाई हैदराबाद नेक्स्ट गैलेरिया पंजागुटारे आम खाइलु। आम किसी आइसक्रीम एंजॉय कलु सहित आम किसी चटपटा चाट भी खाइलु। सो आम फाइनाली घरे आसिक पहुँची गलु एंड आमर माने चली चली बहुत टायर्ड हो जाए। सो आसिक रेस्ट नेलु देन खाइबा ऑर्डर कलु खाइबा आसला खाइलु। आज किसी सेमती खास नहीं बस रुटी चना तरकारी आउ कोबी चिल्ली आउ कौन खाइलु पोटल तरकारी आउ काबुली बुट तरकारी। तो एतिकी खाइलु खाइला परे पार्टी कलु एंजॉय कलु। तो जेहेतु एबे वर्षा होउची मस्त पाग अछि। हाँ आम समस्त चली रही। तो मो सांग भी बेसी दिन रही कल गोटे दिन ही रहा। तो चेष्टा करी एंजॉय करने बट जेहेतु कल मोर ऑफिस अच्छी तो मत ऑफिस काम करिया को पड़ेगा। बट एनी हाँ आपण मैंने भी सही पड़तु। गुड नाइट बाय बाय टेक केयर लव यू। हाँ सब्सक्राइब करने को जमा भी मिलते नहीं
ଯଦି ଆପଣ ଅଲରେଡ଼ି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିସାରିଛନ୍ତି ତ ମୋ ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ୍କୁ ୱେଟ୍ କରନ୍ତୁ। ବାଏ ବାଏ।